इंस्टाग्राम रील्स के अंदर काफ़ी पर्सन को एक प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे ही वो अपनी वीडियो को किसी भी साउंड पर बना लेते हैं, लिपसिंग वगैरह कर लेते हैं, उसके बाद में उनकी वीडियो से डबल साउंड उनको सुनाई देता है। ये डबल साउंड आपको क्यों सुनाई दे रहा है और इसको कैसे आप सोल्व कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अपने इंस्टाग्राम को ओपन करना है और अपनी प्रोफाइल में आ जाना है और रील्स के ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद में ड्राफ्ट की ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जो वो वीडियो है जो ड्राफ्ट में आपने सेव किया है जिसमें प्रॉब्लम आ रही है उस पर क्लिक करना है और यहाँ एडिट पर क्लिक करना है। ऊपर एडिट पर जैसे आप क्लिक करोगे ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, एरो का निशान बता रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके अंदर ये न्यू अपडेट जब से आया है तब से इस तरह की प्रॉब्लम हमें आ रही है कि हमारे साउंड जो है सही नहीं चलते हैं। तो यहाँ से ऑडियो को कंट्रोल करना होता है इस वाले वॉल्यूम से। तो यहाँ से जब आप इस वाले वॉल्यूम से ऑडियो को कंट्रोल करोगे तो हमारी जो ये प्रॉब्लम है डबल साउंड वाली वो इसी से सोल्व हो जाएगी। और उसके बाद में जब यहाँ से हमें लगे कि हमारी ऑडियो अब सही आ रही है तो उस वीडियो को आप यहाँ से फिर अपलोड कर सकते हो।